हेलो एवरीवन, वेलकम टू सियाज इंटरनेशनल। आज हम लेकर आए हैं लैपटॉप जो कि HP का है। इट्स 14 इंचेस लैपटॉप। इस लैपटॉप में जो हम प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं दैट इज इसका जो फैन है वो प्रॉपर RPM पे वर्क नहीं करता है। जब मूवमेंट की बात करते हैं ये काफ़ी ज़्यादा स्पॉइल्ड है इसकी अलाइनमेंट। अब देखिए थोड़ा सा डाउनवर्ड्स पे है एंड ये थोड़ा हार्ड है वर्किंग में, ईजी मूव नहीं कर पा रहा है। So we had been suggested to get a service with this laptop and maybe that बाद जैसे कि मैंने आपको बताया था इस लैपटॉप में जो फ़ैन है वो प्रॉपर वर्किंग नहीं कर रहा है। इसका अलाइनमेंट प्रॉपर नहीं था। हमने इसका अलाइनमेंट फिक्स कर दिया है। अब आप देख पाएंगे कि ये कैसे वर्क कर रहा है प्रॉपरली। सी इट्स वर्किंग कम्प्लीटली फाइन। अब आप देखेंगे प्रॉपर स्मूथली वर्क कर रही है। थैंक यू फॉर वॉचिंग अ मैन।